मैं ये सुनेहा जिहड़ा कि लोगों को देना चाहना कि अज जिहड़ा ये इंटरफेथ वीक असी मना रहे हैं लुधियाने सारी कम्यूनिटिया के लोग, चाहे हिंदू ने, मुसलमान ने, जैनी ने, सिख ने, ईसाई ने, दलित ने, सारी कम्यूनिटिया के लोग जिहड़े इकट्ठे होकर एक इंटरवैक वाक सिस्टम जिहड़ा शुरू किया, क्योंकि ये बच्चों वालों जिहड़ा दर्शाया जा रहा कि भी साडे च कोई भेदभाव नहीं है। ये रियली गुलदस्ता लग्या ना, थोनू देखने लगता ना भी सर्व धर्म गुलदस्ता वा, बस ये जिहड़ी ये चीज़ नू देख के थोड़े सारिया के चेहरे पर खुशी आ रही है, यही खुशी असी लोगों च वंडना चाहते हैं। आपदे आपदे धर्म का सत्कार करते हुए दूजे धर्म नू किदां आदर देना, प्यार देना, यही एक सुनेहा देने लई यह यात्रा रखी गई। अज जरूरत हैगी है कि जिदा ये उपराला किया गया टीम 1699 सिटी नीड टीम के वालों, ये उपराले होंदे रहने चाहिए आ। लुधियाने की सब तो पुरानी चर्च होवे, क्राइस्ट चर्च उहदा नाम होवे, ते अंदर सारे रिलीजन इकट्ठे ने, बैकग्राउंड च म्यूजिक चल रहा, क्रिश्चियंस दी ब्लेसिंग चल रही है, मुसलमान वीर सिखां दे बच्चों नाल फोटो करा रहे, सिखां दे बच्चे मुसलमानां नाल, और वह भी स्टूडेंट लाइफ च। साडा जिहड़ा निक्का जिहा फूटा लाया सी वह पता ही नहीं कदों पेड़ बन जाणा, ते जदों पेड़ बन गया तो उहदी छां असीं सारे जणे माणांगे। इह पंजाब है जी, ये हिंदू सिख ईसाई सारे असी भाई हाँ, इतने कोई धर्मां की कोई वो नहीं है भी ये कोई धर्मां की राजनीति पंजाब कर लूगा, ये इसे पैगाम के संबंध में सारे एकत्र होए हैं असी भी, जिहड़ा खून है ना वो सब का लाल ही है, इनू धर्मां दे विच वंडण की लोड़ नहीं। लड़ाई आपस में इत्तफाक पैदा करती है, यानी आपस में दुश्मनियाँ होती हैं, फिर कोई फायदा नहीं है। अब एक ही उसमें रहते हैं, एक ही कंट्री में रहते हैं, तो सबको मिलकर रहना चाहिए। ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਬੱਚੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਭਵਿੱਖ ਨੇ, ਤੇ ਜੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਭਵਿੱਖ ਸਾਂਝੀਵਾਲਤਾ ਦਾ ਸੁਨੇਹਾ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੂਗਾ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਦੇਸ਼ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਦੇਸ਼ ਰਹੂਗਾ। ਲੁਧਿਆਣਾ ਟਾਈਮਸ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਹਰਸ਼ਕੌਰ। ਲੁਧਿਆਣੇ 'ਚ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਪੂਰਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰ ਆ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੋਹਣੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਉਹਦੀਆਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਣਗੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਚਰਚ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੰਦਿਰ ਜਾਣਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਾਮਾ ਮਸਜਿਦ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੁਰਦੁਆਰੇ। ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਧਰਮ ਦੇ ਲੋਕ ਮਿਲ ਕੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ, ਇੰਟਰਫੇਥ ਵਾਕ ਜਿਹੜੀ ਔਰਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ, ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਕੇ ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਜਾਣਗੇ ਸਾਰੇ ਉੱਥੇ ਸਜਦਾ ਕਰਨਗੇ, ਅਤੇ ਸੋਹਣੀ ਤਸਵੀਰ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਆ ਕਿ ਸਾਰੇ ਧਰਮ ਇੱਕੋ ਬਰਾਬਰ ਨੇ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਦਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਲੜਾਈ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਧਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਤਾਂ ਇਹ ਲੁਧਿਆਣੇ 'ਚ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਣਗੀਆਂ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਚਰਚ 'ਚ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਮੰਦਿਰ ਵੀ ਜਾਣਗੇ, ਜਾਮਾ ਮਸਜਿਦ ਵੀ ਜਾਣਗੇ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵੀ ਜਾਣਗੇ, ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਸੋਹਣੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਚਰਚ ਦੀਆਂ ਨੇ। ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮੌਜੂਦ ਪਹੁੰਚੇ ਆ ਇੱਥੇ ਲੋਕ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਰ ਜਿਵੇਂ ਇੰਟਰਫੇਥ ਜਿਹੜਾ ਵਾਕ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਔਰਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤਸਵੀਰਾਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀਆਂ, ਸਾਰੇ ਧਰਮ ਦੇ ਲੋਕ ਇੱਕ ਮਿਲ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ, ਕੀ ਕਹੋਗੇ? ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ, ਮੈਂ ਇਹ ਸੁਨੇਹਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਇੰਟਰਫੇਥ ਵੀਕ ਅਸੀਂ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਲੁਧਿਆਣੇ 'ਚ ਸਾਰੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਆਂ ਦੇ ਲੋਕ, ਚਾਹੇ ਹਿੰਦੂ ਨੇ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੇ, ਜੈਨੀ ਨੇ, ਸਿੱਖ ਨੇ, ਈਸਾਈ ਨੇ, ਦਲਿਤ ਨੇ, ਸਾਰੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਆਂ ਦੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਇੱਕ ਇੰਟਰਵੈਕ ਵਾਕ ਸਿਸਟਮ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਦਰਸਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਵੀ ਸਾਡੇ 'ਚ ਕੋਈ ਭੇਦਭਾਵ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਔਰ ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇੱਕ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਵੀ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਸੱਭਿਅਤਾ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤੀ ਕੀ ਹੈ, ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡੀ ਸੱਭਿਅਤਾ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤੀ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਪਸੀ ਭਾਈਚਾਰਾ, ਔਰ ਇਹੀ ਮੂਲ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪਿਆਰ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਮੁੱਢ ਤੋਂ ਚੱਲਿਆ ਆ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਇੰਟਰਫੇਥ ਵਾਕ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ 'ਚ ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਮੈਸੇਜ ਆਏਗਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਵੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਸਾ ਭੇਦਭਾਵ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਸ 'ਚ ਪਿਆਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਜੁਲ ਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਜੋ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਆਪਸ 'ਚ ਖੇਡਦੇ ਆ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ? ਦੇਖੋ ਇਹ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕੁਝ ਲੋਕ ਇਹ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਜੇ ਮੂੰਹ ਤੋੜ ਜਵਾਬ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਕਿ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਲਓ ਪਰ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ। ਬਿਲਕੁਲ, ਦੇਖੋ ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਵੱਡਾ ਸੁਨੇਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਇੱਕ ਚਰਚ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ,
कि इतों असं शुरू कर रहे हैं। इस तो बाद दुर्गा माता मंदिर साढ़े लुधियाना शहर का बहुत बड़ा मंदिर है, फिर वो बाद जामा मस्जिद जी है उत्थे जावे, वो बाद फिर दुख निवारण साहब जो साढ़े लुधियाने का सब ना बड़ा गुरुद्वारा साहब है, असं उत्थे जावे और उत्थे जाके पंगत बैठ के सारे बच्चे जड़े आपस बैठ के एक दूजे नाल लंगर छकनगे। तो यही सुनेहा भाईचारे का, जे लोग कोई तोड़न दी कोशिशां करदे ने तो मैं समझदा कि यह जो प्यार का पैगाम और सुनेहा जो इत्थों है ना ये उन्होंने मूँह ते चपेड़ है बहुत वड्डी। लगता है ताकत इन्नी वड्डी है अपने दे विच कि कोई तोड़ भी नहीं सकदा। नहीं तोड़ ही नहीं सके अज तक। तुसीं देखो कि जे कुछ लोग जिहड़े आ, देखो जीरो ग्राउंड ते आ जाओ, जीरो ग्राउंड ते तुसीं भी हो मैं भी हाँ, टीवियां जो सोशल मीडिया या इन्हों छड़ दो ते आम लोगों के मैं नहीं समझता कि कितने नफरत का थोड़ा कोई कन भी मिल जाएगा। तो तस्वीर आडी वेखन मिली है अज की कहोगे? ये रियली गुलदस्ता लग्या ना थोनू देखने लगता ना भी सर्व धर्म गुलदस्ता वा। बस ये जिहड़ी ये चीज़ नू देख के थोड़े सारिया के चेहरे ते खुशी आ रही आ, यही खुशी असी लोगों वंडना चाहते हैं बई आपदे आपदे धर्म का सत्कार करते हुए दूजे धर्म नू किदां आदर देना प्यार देना, यही एक सुनेहा देने लिए यह यात्रा रखी गई। अगर तस्वीर देखते हैं तो मन में बड़ी खुशी होंगी है, पर जिस तरह सोशल मीडिया की गल की जाए ज़्यादातर पाड़ पारन की कोशिश की जाती है, तो उत्थे ये जवाब जिहड़ा दिता गया है बिल्कुल उस जवाब लिए है, उस चीज़ लिए कर रहे हैं, क्योंकि साड़ी जिहड़ी जनरेशन आ वो निकल गई, वो आपसी भाईचारे च निकली आ, साडे दिलां च कदे फर्क नहीं आया सी किसी भी धर्म के नाल, असी अज भी सारे धर्मां दे धार्मिक स्थानां दे जाने आ, हर जगह पर सजदा करते हैं। हुण जिहड़ा एक कड़त्तन जी फैलाउण की कोशिश की गई सी, इस लिए असी बच्चों नाल स्कूलों दे नू ज़्यादा लिया वा कि असी इन्हां बच्चों नू मोटीवेट कर सकीए भी सारे धर्म बराबर आ, सारा धर्म दूजे धर्म की इज्जत करना सिखाउंदे आ, इन्हां दे विच भी भाईचारा बनिया रहे, इसलिए असी उपराला कर रहे हैं। क्योंकि बच्चे वड्डे होणगे तां उन्हां नू ओही चीज़ वधदी जाऊगी, नहीं तां ओह कम खराब करदा है ना। बिल्कुल, तुसीं साडी आउण वाली जनरेशन नू असी कहिंदे आ भी बच्चे देश दा भविख ने, ते जे देश दा भविख सांझीवालता दा सुनेहा लै के चलूगा तां साडा इक देश खुशहाल देश रहूगा। जी जी, जिवें हुण चर्च, उस तों बाद मंदिर, फिर जामा मस्जिद, फिर गुरुद्वारे, किन्ना सोहणा जिहड़ा वॉक, इंटरफेथ वॉक है। बिल्कुल, इसे करके चारे धर्मां नू असी इनवॉल्व कीता वा, चारे धार्मिक स्थानों पर जावे, इन्हों के अंदर भी जाएंगे, अंदर समझणगे भी प्रेयर चर्च च प्रेयर किदा होंदी आ, जामा मस्जिद नमाज किदा अदा की जाती है, गुरुद्वारे अरदास किदा होंदी आ, मंदिर च किदा पूजा आरती की जाती है, ये चारे इन्हां दिखावांगे। सत श्री अकाल सर। सर तुसीं की कहना, जिवें तुसीं एक बार पिछे भी तस्वीरां देख लो किन्नी प्यारी तस्वीर है, कि किस तरह सारे मिल के इत्थे एक तरह का मैसेज देना चाहते हैं, तुसीं की कहने हो? देखो जी, एक बहुत ही वधिया उपराला हैगा। देखो अज ना समाज दे विच जरूरत हैगी आ भी जिहड़े साडे अपना देश आ उह जाणिया जांदा सी कि भी इस देश दे विच वख वख धर्म दे जातां दे फिरकियां दे लोक इकट्ठे रल मिल के रहिंदे आ। असीं पिछले समय दौरान देखा कि किते ना किते सानू ना सारिआं नू तोड़न मरोड़न की कोशिश की गई, जिहड़ा साडे समाज दा जिहड़ा वधिया पक्ष हैगा उहनू खराब करन की कोशिश की गई। सो अज जरूरत हैगी है कि जिदा ये उपराला किया गया टीम 1699 जां सिटी नीड टीम के वलों, ये उपराले होंदे रहने चाहिए आ। तुसीं देखो अज आपां इस चर्च के अज आपां इत्थे इकट्ठे खड़े हाँ, तो इत्थे हर धर्म नाल नू संबंध रखने वाले लोग किदां प्यार दे नाल एक दूजे नू मिल रहे हैं, यही रंग ने जिहड़े साडी जिहड़ी समाज की फुलवाड़ी दे विच होने चाहिए। सो अज इस रंग दे विच आपां किन्ना सोहना लग रहे हैं, परमात्मा करे कि ये साडे सारे भाईचारे दे विच, फिरकियां दे विच, समाज के लोगों के इदां दा प्यार बनिया रहे, तो साडी जिहड़ी ये वन सुवनता वाली जिहड़ी एक दिख हैगी भारतीयां दी वह बनिया रहे, तो साडा विश्व के इसे तरह नाम बनिया रहे। तो की लगता जिहड़ा ऑर्गेनाइज किया गया, जिस तरह बहुत लोग सपोर्ट के भी आए हैं, कि लगता है चेंज आऊगा जरूर? हाँ, चेंज तुम देख ही रहे हो, एड्डा वड्डा लुधियाने की सब तो पुरानी चर्च होवे, क्राइस्ट चर्च उहदा नाम होवे, ते अंदर सारे रिलीजन इकट्ठे ने, बैकग्राउंड च म्यूजिक चल रहा, क्रिश्चन दी ब्लेसिंग चल रही हैं, मुसलमान वीर सिखां दे बच्चों नाल फोटो करा रहे, सिखां दे बच्चे मुसलमानां नाल, और वह भी स्टूडेंट लाइफ च, जदों साढ़े च ना एक बड़ा वह होंदा बई एक ट्रॉमा जिहा होंदा यार, पता नहीं की बोलते होणगे या की करते होणगे, उदों सारे बच्चे किन्ने इकट्ठे होकर फोटोज करा रहे, ईवन वड्डे भी किन्ने खुश ने। सो माहौल बहुत सुखावा वा, तो मैनूं आउण लगदा आउण वाला टाइम इस तों भी सुखावा आउण वाला, साडा जिहड़ा निक्का जिहा फूटा लाया सी वह पता ही नहीं कदों पेड़ बन जाणा, ते जदों पेड़ बन गया तो उहदी छां असीं सारे जणे माणांगे जी। दिमाग दे कि इमेज आया, क्योंकि लगता है ये चीज़ ना होर भी अगे वधनी चाहिए इस चीज़ में, क्योंकि किस तरह सोसाइटी दे विच किते ना किते पाड़ पाया जा रहा है। देखो जी, जिन्हां लोगों वालों पाड़ पाया जा रहा ना, अज उन्हां दी रातां नहीं नींदां उड़ जाणगियां भई, असीं तां जी इन्नी मेहनत करके इन्नी सोशल मीडिया ते इन्नी कैंपेन बना के इन्ने पैसे ला के ते सारा कुछ कर रहे हैं, ते आ की हो रहा भी, बंदे तां ऑलरेडी उस तों उल्ट जा रहे हैं। सो मैं
बहुत बधाई देना सारे दे सारे पंजाबियों नू, सारे दे सारे लुधियाने वालियां नू, ईवन एडमिनिस्ट्रेशन नू, कि एडमिनिस्ट्रेशन का भी इन्ना पॉजिटिव रोल ये रहा, स्कूल के बच्चों का इन्ना पॉजिटिव रोल रहा कि भाई वो इन्ना ज़्यादा हुम हुम आके साडे को पहुँच रहे हैं। अज सी पी साहब इसनू फ्लैग ऑफ करन लई आ रहे हैं, है ना। सो अपने आप च बड़ी वड्डी चीज़ है जदों मतलब कह लो भी सी एम साहब लुधियाने होण तां उदों भी सी पी साहब कहण भी मैं आऊँगा जरूर, तो अपने आप च एक बहुत पॉजिटिव साइन। हाँ जी, तो जिस तरह ताकत देखने मिलती है सारे धर्मों के लोग मिल के इतने आए हैं कि लगता जो सामने पाड़न की कोशिश करते हैं उन्होंने मतलब कोई वीक रह गए उस चीज़ से। मैं कहना जी देखो ये तो हमेशा शुरू तो ही रहा कि जेड़ा सच्चाई है ना उदी सदा बहार जित होंगी और सदा स्ट्रोंग रहा, तो जी नैगेटिविटी है वो एक टाइम पर तो सूँ देख लगेगी कि बहुत ज़्यादा फ्लरिश कर रही है, पर जो असं पॉजिटिविटी चाहते हैं ना तो उदों यदि चौकी जी उदाहरण है कि कमरा 50 सालों तो बंद है, वो पूरी डार्कनैस है, पर उस हल्का जहा भी सुराख हो जाए रे ऑफ लाइट पूरे कमरे को रोशना दें। सो रे ऑफ लाइट का अं काम कर रहे हैं जी। कि सोहनिया तस्वीर है, कोई धर्म च जी लोग पाड़ पाड़न की कोशिश करते हैं उन्होंने सीधा जवाब है जरा किस तरह मिल के जेड़े के कर रहे हैं, इतने गल कर रहे अपने गलबात कि लग रहा बहुत सोहनी तस्वीर जी देखने को मिली है, किस तरह गले मिल रहे हैं। पंजाब है जी, ये हिंदू सिख ईसाई सारे असी भाई हाँ, इतने कोई धर्म की कोई वो नहीं है भी ये कोई धर्म की राजनीति पंजाब कर लूगा, ये इसे पैगाम के संबंध में सारे एकत्र होए हैं असी भी, जो खून है ना वो सब का लाल ही है, इनू धर्म के वंडन की लोड़ नहीं, क्योंकि एक भाईचारा सांझ जी पंजाब की है उन्होंने कोई तोड़ नहीं सकता, एक वड्डा पैगाम है, ये पैगाम देने वास्ते ही ये छोटे छोटे बच्चों जिहड़ी नफरतों दूर करने के लिए इन्हों इकट्ठा किया गया है भी कदे भी किसी धर्म के बारे चंगा माड़ा नहीं कहना, क्योंकि जदों आप हस्पताल के दाखिल होंने ना उदों कोई ये नहीं पुछता भी मैनू मुसलमान का खून ना लायो, मैनू हिंदू का खून ना चढ़ायो, और उन्होंने जान बचाउण दी पई हुंदी है, तो जदों आप उत्थे नहीं ये वितकरे रखते तो फिर असी क्यों पालीए। सो मेरी लीडरां बेनती है भी जेडे धर्म की राजनीति को छड़ के पंजाब दे विच अमन शांति बनाई रखन, इदां ही भाईचारा बनया रहे, मैं मस्जिद भी जावां, मैं गुरद्वारे भी जावां, मैं मंदिर भी सजदा करा, मेरे बाला जी मैनू उन्ने ही प्यारे ने, मैनू मुहम्मद भी उन्ने ही प्यारे ने, तो मैनू जेडे यीशु मसीह जी वह भी उन्ने ही प्यारे ने। सो ये पैगाम है एक साडा सारयां दा सांझा जी। बच्चे कहिंदे ना धर्मां च वंड दिता जांदा है, छोटे छोटे बच्चों के भी दिमाग दे विच पा दिता जांदा है, उन्हां नूं तुसीं की कहोगे? वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी फतेह जी। असी जब माँ के गर्भ में जाते हैं तो ये तो पता नहीं लगता कि असी कौन सी जात विच पैदा होते हैं, तो फिर वड्डे होके असी मनुख जातवाद विच क्यों वंड देते हैं? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब धर्म एक जैसे हैं, किसी में कोई भेदभाव नहीं है, सब बराबर है, तो किसी में ना लड़ाई ना कुछ वो है, सब बराबर है, सबको बराबर भी रहना चाहिए, कोई लड़ाई सही नहीं है, लड़ाई आपस में इत्तेफाक पैदा करती है, यानी आपस में दुश्मनियाँ होती हैं, फिर कोई फ़ायदा नहीं है। अब एक ही उसमें रहते हैं, एक ही कंट्री में रहते हैं, तो सबको मिल के रहना चाहिए। बहुत अच्छे, बहुत गले मिले सीखे पराए थोड़े। हाँ, मिलो, मिलो जब छोटे पराए हमारे। हाँ, बहुत सोहनी तस्वीर है, मैसेज जरूर जेड़ा पहुंचना चाहिए दूर दूर तक, जो जेड़े भी लोग कोशिश करते हैं इन्हों के पाड़ पाँच लड़ाइया करवाने, तो उन्होंने जरा करारा जवाब जो इतने देखने को मिले। तस्वीर पुराने लुधियाने सब तो पुराने चर्च दी जिथे कि सारे धर्म के लोग मिल के इतने पहुंचे ने, एक मैसेज देना चाहते ने कि सारे जेडे असी मिल के जेडे कट्ठे हाँ, तो उत्थे तुसी ये तस्वीर देख सकते हो किस तरह जेड़े कि मुसलमान तो जो सिख भरा कट्ठे मिल के फोटो खिंचा रहे हैं, तस्वीर ही बहुत खुश करन वालियां होंदियां। सर तुसी की कहोगे किस तरह पाड़ पारन की कोशिश की जाती है, तो उन्होंने की जवाब दोगे? हम ये कहना चाहते हैं कि इस जो हिंदुस्तान है हमारा, जो इंडिया है, इसमें हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब भाई मेरे रहते हैं जी। तो हमें किसी से गिला शिकवा नहीं है, जैसे हमारे भाई रहते हैं वैसे ही हमारे ये भी भाई हैं, हम इनसे मोहब्बत से रहते हैं और ये भी हमसे मोहब्बत से रहे, ये हम चाहते हैं इस हिंदुस्तान में जी, के हमारे जो आगे प्रधानमंत्री है और हमारे बहुत सारे संसद, इनसे हम ये कहना चाहते हैं कि हम आपस में एक हिंदुस्तान में एकता होकर रहें और प्यार मोहब्बत से रहें जी। जी, तो इतने लिखा हुआ जरूर पढ़ावेंगे, ना गीता बुरी है, ना कुरान बुरा है, ना हिंदू बुरा है, ना मुसलमान बुरा है, ना खुदा बुरा है, ना भगवान बुरा है, भेजे में जो घुसा है वो शैतान बुरा है। तो इन्ना वड्डा मैसेज जड़ा कि लिखा हुआ है, जो कि पहुँचना जरूर चाहिए है, कि जो तस्वीर बहुत प्यारियाँ जी इत पहुँचे आ जिथे वेखन मिली है, कि ये चीज़ जरूर लोगों तक पहुँचे, कि कोई भी कोशिश कर लो, पर जेडे
हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सारे एको बराबर ने ते इन्हां नूं कोई भी अड नहीं कर सकता। होवे दे अपडेट्स तुसीं देखदे हो लुधियाना टाइम्स कैमरामैन दीपक खेवा नाल मैं हर्ष कौर।